Hello, dear students. Welcome to the class today. So, children, you know, we are carrying on with this second chapter in political science, where we are talking about the framing of constitution. Constitution that has been framed in South Africa. We have seen the complete process. Pura process samajh mein aaya. How the whites have been dominating the black. Azadi ki ladai chhid gayi. And then a time came when the blacks got the power. Blacks ko power mil gaya. They should have also dominated the white people. Did they do that? No, they did not. Unhone aisa koi bhi domination wali policy nahi apnai. They have never done this kind of an activity that has been done by the whites just to put the blacks down. Saath mein milke baithke they made a constitution. So where we stopped in the last class is that the basic rules followed in the country is called constitution. Constitution is there. This constitution is needed. The last topic, the topic that we were doing is why do we need a constitution? Aakhir constitution ki zarurat kyun hai? Constitution, as we have said, taken the example of South Africa. That does not mean khali South Africa mein constitution banta hai. Every country has got diverse people and their relationship hamesha bura nahi hota hai. Theek hai, the relationship with each other is not always bad. There are diverse people living in all countries. ये भी हमको बताना पड़ेगा दैट रिलेशंस आर हमेशा खराब नहीं होते हैं, नॉट ऑलवेज बैड, लेकिन कभी कभी कुछ सिचुएशंस ऐसी होती है जिसमें कि रिलेशंस लोगों के खराब हो जाते हैं. एंड बट ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल हैव डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन एंड इंटरेस्ट. ऑल ओवर द वर्ल्ड people have differences of opinion. ठीक है, सोचने का तरीका अलग है, बिहेव करने का तरीका अलग है. There are diverse people. अब सबके अपने इंटरेस्ट है. Everybody in the country has got their own interest. They want to save their interest. They want to preserve their interest. And most countries in the world need to have these basic rules. तो ओपिनियन इंटरेस्ट डेमोक्रेटिक है, नहीं डेमोक्रेटिक है, लेकिन कंट्री में अगर आप रह रहे हैं, इफ यू आर स्टेइंग इन एनी कंट्री, तो कुछ तो आप उस कंट्री के नियम का फॉलो करेंगे. देयर आर सम बेसिक वेज इन विच द रूल्स ऑफ द कंट्री वुड बी फॉलोड. इस चीज को ध्यान देना ज्यादा जरूरी है. ओके, एज अ रिजल्ट व्हाट हैपेंस कि दिस अप्लाइज नॉट जस्ट टू गवर्नमेंट. Any association needs to have its constitution. Constitution is not only for country but for any organization. अब क्या हमारे यहां पे नहीं है? कोई भी फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है, टू कैरी ऑन द प्रोसेसेस एंड द वर्क ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन बेसिक सेट ऑफ रूल्स इज नीडेड फॉर एनी ऑर्गेनाइजेशन. बेसिक सेट ऑफ रूल्स आर नीडेड. These rules are very important and it could be
कोई भी कोई क्लब हो सकता है इन आर एरिया, एनी सोसाइटी, एनी पॉलिटिकल पार्टी, एवरीबॉडी नीड्स अ कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन बिकॉज व्हेन वी आर टेलिंग इट इज द सेट ऑफ रूल्स, तो रूल्स भाई क्यों नहीं चाहिए? विच ऑर्गेनाइजेशन एंड विच इंस्टीट्यूशन डज नॉट नीड अ रूल? बिना नियम कानून के सिस्टम कैसे फंक्शन करेगा? हाउ विल द सिस्टम फंक्शन? हाउ विल द थिंग्स रन? That is important. इसीलिए constitution of a car. अब समझो, now we understand. Question comes in the boards. What is a constitution? Actually, constitution क्या है? तो आपको ये basic का इसका जो meaning है, the basic gist of this word, you need to mention that. Please understand. So constitution क्या है? It is a set of written rules. Constitution is a set of written rules. ठीक है, सारा कुछ लिखा हुआ है that are expected by all people living together, that are accepted by all people living together in a country. That are accepted by all people living together in a country. ठीक है, एक कंट्री में जितने भी लोग साथ में मिलकर रह रहे हैं वो सारे लोगों को वो मानना है. नहीं मानेंगे तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन कंट्री का कैसे चलेगा? हाउ विल? एंड इसमें और भी है, बिकॉज दिस इज द एक्सप्लेनेशन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन. तो आपको इसको पॉइंट्स में बताना है, वेदर फॉर वन मार्क और वेदर फॉर थ्री मार्क. एक्सप्लेनेशन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन है क्या ये? ओके, तो सारे लोगों को मिलके कंट्री में साथ में रहना है. इट इज अ सुप्रीम लॉ दैट डिटरमाइंस द रिलेशनशिप अमंग पीपल लिविंग इन अ टेरिटरी. इट इज अ सुप्रीम लॉ, सबसे बड़ा कानून है, इसके ऊपर कोई कानून नहीं होता. अगर कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, इफ सम रूल्स एंड रेगुलेशंस आर मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, नोबडी कैन गो अगेंस्ट इट. एंड दैट्स द बेसिक थिंग चिल्ड्रन, प्लीज अंडरस्टैंड. ठीक है, इट इज द सुप्रीम लॉ दैट डिटरमाइंस द रिलेशनशिप अमंग पीपल, दैट डिटरमाइंस द रिलेशनशिप अमंग पीपल. लोगों के बीच में ये रिलेशन कैसे होगा? कभी भी टेंशन नहीं होनी चाहिए, ढंग से झगड़ा नहीं होना चाहिए. एंड अमंग पीपल दैट डिटरमाइंस रिलेशनशिप अमंग पीपल एंड लिविंग इन अ टेरिटरी एंड लिविंग इन अ टेरिटरी. एक जगह पे सारे लोग रह रहे हैं. ठीक है, पीपल आर कॉल्ड हियर एज सिटीजन. ठीक है, इनको हम of course the people who are living in any country are the citizen of that country. उसी देश के लोग जो है वो रहने वाले हैं. and it is also deciding the relationship between the people and the government. ठीक है, it is also deciding relationship बिटवीन आम आदमी का गवर्नमेंट के साथ कैसा संबंध होगा. पीपल एंड गवर्नमेंट, सरकार जो बन रही है वो सरकार कैसे काम करेगी, वो सरकार भी इसी रूल को बेस करके ही काम करेगी. द गवर्नमेंट कैन नॉट गो अगेंस्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. गवर्नमेंट वेरी मच हैज टू फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन दैट इज देयर. एंड फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन क्या करते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन अगर इम्पोर्टेंट है तो एक्चुअली वॉट इज बीइंग डन थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन. एक्सप्लेनेशन तो हो गया, ये तीन पॉइंट्स में हमने देखा. प्लीज रिमेम्बर ऑल दीज थ्री पॉइंट्स. एक्चुअली चिल्ड्रन
ऑल द एक्सप्लेनेशन दैट आर देयर, उसको अगर आप पॉइंट्स में एक्सप्लेन करेंगे, दैट गेट्स यू गुड मार्क्स इन योर एग्जामिनेशन. आपके एग्जामिनेशन में आपको अच्छे नंबर मिलते हैं अगर आप पॉइंट वाइज अपने आंसर्स को डील करते हैं. सो ऑलवेज थिंक एंड ऑलवेज मेक इट श्योर दैट यू आर राइटिंग योर आंसर्स इन पॉइंट्स. अब व्हाट आर द मेजर फंक्शंस, फंक्शंस नहीं कहेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन है, रिटन डॉक्यूमेंट है, फंक्शन तो नहीं करेंगे कहेंगे, लेकिन प्रिविलेजेस ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन, बेनिफिट्स आप कह लीजिए, बेनिफिट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. सारे लोगों को कंट्री में पता होना चाहिए कि एक संविधान है और उसी संविधान के हिसाब से सारा काम हो रहा है. फर्स्ट थिंग इज दैट इट जनरेट्स अ डिग्री ऑफ ट्रस्ट एंड कोऑर्डिनेशन दैट इज नेसेसरी फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल टू लिव टुगेदर. इट जनरेट्स, ठीक है, आप एक साथ जब रह रहे हो तो आपके अंदर में एक दूसरे के ऊपर विश्वास नहीं करोगे तो कैसे होगा. इट जनरेट्स अ डिग्री ऑफ ट्रस्ट एंड कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन अमंग द, ठीक है, अगर हम देखें जैसे फैमिली है, फैमिली है तो फैमिली में हम एक दूसरे के ऊपर विश्वास करते हैं कि नहीं करते हैं, डू वी बिलीव ऑन ईच अदर और नॉट, तभी तो साथ में रह पाते हैं. इसी तरह से होल कंट्री इज ऑल्सो फैमिली एंड देयर नीड्स टू बी ट्रस्ट एंड कोऑर्डिनेशन दैट इज नेसेसरी फॉर अमंग डिफरेंट पीपल टू लिव टूगेदर. लिव एंड लेट लिव वाली बात है कि तुम भी आराम से रहो, हमको भी आराम से रहने दो. डू नॉट इंटरफेयर इन माई वर्क, बहुत ज्यादा इंटरफेयर मत कीजिए. अपने आप को सम्मान से जीना चाहते हैं, ज्यादा डराने धमकाने या सताने की जरूरत नहीं है. जब इस तरह की चीजें होने लगती है, वेन दीज काइंड ऑफ थिंग्स स्टार्ट हैपनिंग दैट वन ग्रुप इज डोमिनेटिंग द अदर ग्रुप एंड इट इज टेकिंग देम टूवर्ड्स द डाउनफॉल, तो फिर कब तक कोई सहेगा? हाउ लॉन्ग विल द पीपल टॉलरेट? सेकेंडली, पहला पॉइंट तो ये हो गया, इट जनरेट्स, इसको अंडरलाइन कर लेना, व्हेन एवर यू आर राइटिंग इट डाउन प्लीज अंडरलाइन इट. इट जनरेट्स अ डिग्री ऑफ ट्रस्ट, एक दूसरे के ऊपर विश्वसनीयता डेवलप होती है थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन एंड दैट्स अ फैक्ट. सेकेंडली क्या है, इट स्पेसिफाइज हाउ द गवर्नमेंट विल बी कॉन्स्टिट्यूट, गवर्नमेंट कैसे बनेगी, कौन रूलर्स, रूलर्स तो होते नहीं है. इन डेमोक्रेसी देर आर नो रूलर्स, देर आर ओनली रेप्रेजेंटेटिव्स, जिसको कि हमारे कॉमन पीपल सेलेक्ट और इलेक्ट द रेप्रेजेंटेटिव्स. सो इट स्पेसिफाइज हाउ द गवर्नमेंट विल बी कॉन्स्टिट्यूटेड. इट स्पेसिफाइज हाउ द गवर्नमेंट वुड बी कॉन्स्टिट्यूटेड. गवर्नमेंट कैसे बनेगी, ओके, एंड हु विल हैव द पावर टू टेक व्हाट डिसीजन, एंड किसके पास क्या पावर होगा, हु विल हैव द पावर टू टेक डिसीजन. आखिर चीजों को किस तरह से, हाउ डिसीजंस वुड बी टेकन, आखिर किसी चीज का कुछ अगर डिसाइड करना है कंट्री में तो अ सेट ऑफ लीडर्स नीड्स टू बी देयर, वो नीड टू, डिफेंस इज देयर, फाइनेंस इज देयर, कल्चर इज देयर, एजुकेशन इज देयर, ह्यूमन रिसोर्स इज देयर. सो यू कैन सी देयर आर डिफरेंट पीपल इन चार्ज ऑफ ऑल दीज हु आर टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज. ये तो दो पॉइंट्स हो गए. इसमें दूसरा जो आप बात करोगे दैट इज हाउ द गवर्नमेंट वुड बी कॉन्स्टिट्यूटेड. कि पहला तो डिग्री ऑफ ट्रस्ट, आप एक साथ रह रहे हैं भैया, एक दूसरे के ऊपर विश्वास कीजिए, विश्वास पे ही दुनिया टिकी है. सिंपल लैंग्वेज में आई एम एक्सप्लेनिंग, यू नीड टू हैव अ फेथ
एटीट्यूड अमंगस्ट इन योर सेल्फ. थर्ड में क्या होता है, इट लेज डाउन लिमिट्स ऑन द पावर्स ऑफ गवर्नमेंट. इट लेज डाउन लिमिट्स ऑन द पावर ऑफ गवर्नमेंट. एकदम आई मीन अनलिमिटेड पावर नहीं होता है किसी के पास भी. इन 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 अ डेमोक्रेटिक सिस्टम वेयर कॉन्स्टिट्यूशन इज फंक्शनल, हर एक लोगों के पावर के ऊपर देयर इज अ लिमिट. इट लेज डाउन लिमिट्स ऑन द पावर ऑफ पावर्स ऑफ गवर्नमेंट. ठीक है, गवर्नमेंट हैज टू फंक्शन एज पर द रूल्स गिवन इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड हु विल एंड एंड व्हाट द राइट्स ऑफ सिटीजन्स आर. ठीक है, पावर ऑफ द गवर्नमेंट एंड इट टेल्स अस दैट व्हाट द राइट्स ऑफ सिटीजन्स आर. ठीक है, ये पावर्स को स्टॉप करना है, गवर्नमेंट की पावर को चेक करना है. इट इज लिमिट्स ऑन द पावर ऑफ गवर्नमेंट. अंडरलाइन कीजिए इसको. ठीक है, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन एंड व्हाई डू वी नीड अ कॉन्स्टिट्यूशन. टुगेदर इट कैन बी आस्क्ड फॉर अ 3 मार्क्स क्वेश्चन और फॉर अ 5 मार्क्स क्वेश्चन. इफ वी से कॉन्स्टिट्यूशन इज द लाइक इनडायरेक्ट क्वेश्चन आर ऑल्सो पुट अप. Constitution of a country is the constitution is the supreme law. How can you say it is a supreme law? And it determines the relationship among people. लोगों के बीच में relationship कैसे होगा? And how will the people interact with each other? ठीक है, take care of each other. This is their 3 rules we have seen. 4th one is that it expresses the aspirations of the people about creating a good society. It expresses the aspirations of people to constitute a good society. एक समाज बनेगा, एक अच्छा समाज बनेगा एंड वहां सब लोग प्यार से रहेंगे, अच्छे से रहेंगे, विदाउट एनी प्रॉब्लम रहेंगे. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एस्पिरेशंस ऑफ पीपल टू कॉन्स्टिट्यूट अ गुड सोसाइटी. अंडरलाइन कीजिए, 5 मार्क्स के लिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. ऑल द कंट्रीज दैट आर देयर, पूरे वर्ल्ड में द कंट्रीज दैट आर देयर, दे हैव कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन तो बनता ही है एंड कोई जरूरी नहीं है, नॉट नेसेसरीली दैट इट इज डेमोक्रेटिक, लेकिन कितनी जगह ऐसे है जहां मिलिट्री रूल है और देयर इज द किंग्स रूल. वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट द वे इट इज इन द डेमोक्रेटिक कंट्रीज. डेमोक्रेटिक कंट्रीज का कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमिंग इज थोड़ा सा अलग देन द नॉन डेमोक्रेटिक. यस, देयर आर मेनी कंट्रीज इन द वर्ल्ड विच आर नॉन डेमोक्रेटिक. अब जैसे कि वन एग्जाम्पल वी विल बी सीइंग दैट, क्योंकि आपको ये समझना जरूरी है कि अगर हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन है तो उस कॉन्स्टिट्यूशन को लेके क्या क्या चीजें हैं दैट द पीपल नीड टू कीप इट इन माइंड. किन चीजों को लोग दिमाग में रखेंगे इसको समझना बहुत जरूरी है. सो वॉट हैपन्स इज, पहला तो ट्रस्ट होना ही होना है लोगों के ऊपर. लेकिन ऑल डेमोक्रेटिक कंट्रीज इन द वर्ल्ड नीड अ कॉन्स्टिट्यूशन. नॉन डेमोक्रेटिक है तो हम ये नहीं, अब अगर नॉन डेमोक्रेटिक है, राजा है तो क्या राजा के नियम कानून नहीं होते? डोंट द रूलर्स फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशंस? वो भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, पीपल हैव टू फॉलो. जैसे
War of Independence was there against Great Britain. Americans gave themselves a constitution. एग्जाम्पल के लिए वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इन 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 अमेरिका गेव पीपल गेव द सिटीजन अ कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन लोगों को मिला. दे फ्रेम देयर ओन कॉन्स्टिट्यूशन. अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन उसी समय फ्रेम कर दिया गया था. रेवोल्यूशन के बाद फ्रेंच पीपल अप्रूव्ड अ डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन. एक तो हो गया अमेरिका हो गया. फ्रेंच रेवोल्यूशन तो क्लास 9 में पढ़ाई है. आफ्टर फ्रेंच रेवोल्यूशन फर्स्ट थिंग दैट द सिटीजंस आर डन द सिटीजंस मेड अ कॉन्स्टिट्यूशन. लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाना शुरू किया एंड दे वर वेरी मच सक्सेसफुल इन दैट. इसमें बहुत सक्सेसफुल रहे. फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन बना दैट हैज लेड डाउन द बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्मैट फॉर ऑल द पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. तो ऑल डेमोक्रेसीज हैव अ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन. अनदर इम्पॉर्टेंट फीचर इज दैट ऑल डेमोक्रेसीज have a written constitution. Okay, अब क्या है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना. इतना कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं. वी हैव टॉक्ड अबाउट द अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन. वी हैव गॉट द एग्जाम्पल ऑफ अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन. इतना हो गया है. इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन क्यों बना. Who were the key people behind making this constitution? Come, let's see that. In leaders के बारे में जानना बहुत जरूरी है. So students, we have seen this picture yesterday. This picture is clearly explaining, showing the type of people that existed after the constitution making in South Africa. साउथ अफ्रीका में कॉन्स्टिट्यूशन बन गया एंड देन दिस वॉज द पिक्चर दैट इज शोइंग द कोऑर्डिनेशन अमंगस्ट द साउथ अफ्रीकन्स. साउथ अफ्रीकन्स के बीच का कोऑर्डिनेशन प्रेम प्यार ये यहाँ पे नज़र आ रहा है. वेयर वी कैन सी द ब्लैक्स एंड द वाइट्स स्टेइंग टुगेदर विथ लॉट ऑफ हैप्पीनेस. ये इस पिक्चर से बहुत ही क्लियर हो रहा है. आफ्टर दैट today what we had studied is that these are the four reasons which explain why do we need a constitution. हमको constitution किस लिए चाहिए. उसके लिए we have discussed about these four things, these four conditions. पहला तो है कि generates a degree of trust. लोगों के बीच में एक विश्वास का माहौल होता है. there is coordination, there is cooperation between the different kinds of people. इसके बाद it specifies कि government कैसे बनेगा, how the government will be constituted and who will have power to take which decisions. Children, after understanding all these four points, one thing that was coming to my mind, I just forgot it and I just wanted to tell you. So I came back again. Here we are talking about the democratic countries and their constitution. Agar democratic hai, if the country is a democratic country, my dear students, please understand, it will definitely have a constitution. डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा पार्ट है टू हैव अ कॉन्स्टिट्यूशन. एंड इंडिपेंडेंस का वॉर हुआ ग्रेट ब्रिटेन में अमेरिका में. ऑल ऑफ देम हैव मेड अ कॉन्स्टिट्यूशन. रेवोल्यूशन हुआ. आफ्टर रेवोल्यूशन द फ्रेंच पीपल अप्रूव्ड अ डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन एंड तब से सिंस देन इट हैज़ बिकम अ प्रैक्टिस in all the democracies.
कि देयर शुड बी अ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन. अ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन इज अ मस्ट. एंड विद दिस आइडिया वी डेवलप अ कॉन्स्टिट्यूशनल फीचर. एंड हु वेयर द पीपल हु हैव मेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन, ये सारी चीज़ें वी विल बी डिस्कसिंग इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन चिल्ड्रेन, थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.